आचार्य श्री प्रभुपाद, श्री गुरु महाराज, ये सब संपूर्ण भागवत है, उनको देख लेने मात्र से हमारा पाप का हट जाता है। जैसे गंगा जी बोलते हैं, गंगा जी बोलती है जो कि हमारे पास आके हर कोई पाप धोते हैं, और गंगा जी बोलती है जो कि हमारे पास अगर कोई, मैं किसी भागवत को देख लूं, मैं शुद्ध भक्त को देख लूं, तो हमसे जो पाप धोया जाता है वो पाप धुल जाता है। तो एक आचार्य का, एक शुद्ध भक्त का इतना कृपा होता है। तो आज हम उसमें से 2 शब्द लेंगे। जैसे भागवत गीता के 18वें अध्याय के 13 और 14 श्लोक में भगवान बोलते हैं, मुझे वो बहुत प्रिय है जो भक्ति करते हैं और भक्त का संग करते हैं। तो अभी हम भागवत के बारे में, भागवत जैसे मैं आपको बोला कि भागवत 2 प्रकार के होते हैं, भक्त भागवत और शास्त्र भागवत। तो आज हम भक्त भागवत के बारे में बात करेंगे। भक्त भागवत कैसे होते हैं? जैसे हनुमान महाराज, हनुमान जी भक्त भागवत है, उनको देख लेने मात्र से सब कुछ हो जाता है। श्रील प्रभुपाद, उनको देख लेने मात्र से सब कुछ हो जाता है। भक्त शिरोमणि प्रहलाद महाराज, सिर्फ उनकी पराकाष्ठा की हो। तो आज हम उनके बारे में चर्चा करेंगे। चर्चा उनके बारे में करेंगे क्योंकि भगवान क्या बोलते हैं, जैसे कि भगवान कृष्ण जब गोचारण के लिए गए थे, और जब ब्रह्मा जी ने सारे बाल गोपाल को चोरी करके हर के लेके चले गए थे, तो भगवान कृष्ण और उसमें काफी ज्यादा ये हुआ था जो कि नहीं, हम बड़े हैं तो हम बड़े हैं। ब्रह्मा जी बोलते थे हम बड़े हैं। भगवान ने सेम उनके जैसा विस्तृत करके हर एक गौ और गोपाल को विस्तृत करके हर एक माता के पास दे दिया था। ब्रह्मा जी चकित हो गए थे, ये कैसे हो सकता है। जब ब्रह्मा जी को ये एहसास हुआ कि नहीं, स्वयं साक्षात त्रिलोकीनाथ पृथ्वी पे है, तो उन्होंने क्षमा मांगा। क्षमा मांगे तो वो इग्नोर कर रहे थे कि जाने दीजिए ना, आप वहाँ पे भी हमारी स्तुति करते हैं, यहाँ पे भी स्तुति करते हैं, यहाँ पे तो हमें भक्त अपने संगीत के साथ खेलने दीजिए। भगवान उनको इग्नोर कर रहे थे। जब उन्होंने बोला कि अहो भाग्यम, अहो भाग्यम, एक भक्त को आपका, जो कि आपको ये भक्त मिले, तो भगवान बोले अच्छा ये भक्त के बारे में बात करें, अब मैं सुनना चाहता हूँ मैं। और दूसरा बोले, दूसरा अहो भाग्यम किसके लिए, एक भाग्य उनका जो कि आपको उनको मिल गया। तो भगवान कब सुनते हैं, भगवान अपने बारे में तो सुनते ही है, लेकिन जब भक्त के बारे में बातें हो तो भगवान आ जाते हैं। इसके लिए बोलते हैं कि अगर हम हनुमान जी की बात करते हैं तो राम जी आ जाते हैं। अगर हम कृष्ण भगवान के बारे में बात करते हैं, अगर कृष्ण भगवान के बड़े भक्त के बारे में बात करते हैं, भगवान कृष्ण आके सुनते हैं कि हमारे भक्त की बात होता है। उसी तरह जैसे मैं आपको बोला प्रहलाद महाराज हो गए या ध्रुव महाराज हो गए, अगर उनकी चर्चा होती है, स्वयं भगवान भी सुनते हैं, लेकिन मेरे भक्त के बारे में चर्चा होती है। तो आज हम थोड़ा सा उसमें से 1-2 प्रसंग लेंगे, 1-2 चर्चा करेंगे। जैसे कि आज मैं एक आचार्य से पढ़ रहा था और सुन रहा था उनके बारे में, और हमारे वरिष्ठ सूचना प्रभु से उनके कई बातों हम सुनते ही हैं। तो बोलते हैं कि जैसे कि राम जी जब चलते थे तो उनके पैरों में कांटा चुभता था। वनवास जो गए थे तो उनके पैरों में कांटा चुभता था। तो जब लक्ष्मण सेवा करते थे भगवान राम की, तो वो बोलते थे जो कि कांटा निकाल देता हूँ, तो भगवान राम बोलते नहीं, कांटा रहने दो। एक बार सेवा हुआ, 2 बार सेवा हुआ, कांटा नहीं निकाल देते। तो उन्होंने लक्ष्मण जी ने भैया सीता से बोले कि भैया देखिए क्या है, भगवान कांटा निकालने नहीं देते हैं, तो आप अगर सेवा करती हो तो आप जो है ना कांटा निकालने की प्रयत्न कीजिएगा, क्योंकि वो कांटा से अगर खून निकलता है ना पैरों से, तो वो हमारे इस तरह हृदय से खून निकलता है। तो भैया सीता सेवा करने के लिए तो कांटा निकालने की कोशिश की। तो भगवान राम बोले नहीं, कांटा रहने दीजिए। तो बोले भगवान क्या चल रहा है, कांटा चुभ रहा है, दर्द हो रहा है आपको, आप निकालने नहीं देते। भगवान बोले थे एक बार मैंने वचन दे दिया है कि जो भी मेरे शरण आ जाए उनको मैं कभी छोड़ता नहीं हूँ, चाहे वो कांटा ही क्यों ना हो। आप समझ सकती हो जो कि एक कांटा भगवान अपने पैरों से निकालने नहीं देते, क्योंकि उन्होंने एक प्रतिज्ञा ले कि हमारे शरण जो आ जाए हम उनका कभी छोड़ते नहीं है। वैसे ही एक और प्रसंग आता